A very wonderful good morning to you all children. Children, I am Parul Garg, your English teacher. Today we are going to learn the phonetic sound of D, that is D. D की sound होती है D. In the last classes we have learned the phonetic sounds of A, that is A, B, that is B, C, that is K और स. क भी हो सकती है और स भी हो सकती है. उसके रूल्स मैंने आपको बता दिए थे. नाउ वी आर गोइंग टू लर्न द फोनेटिक साउंड ऑफ डी, दैट इज ड. सो लेट्स लर्न द वर्ड्स. फर्स्ट वर्ड इज डॉग. ड ड ऑग डॉग. ड ऑग डॉग. जहाँ पे भी डी आएगा वहाँ पे हमको क्या पढ़ना है? साउंड ड पढ़नी है. डॉग. डी. देखो ए की साउंड हम पढ़ चुके हैं. डेट. डेट इसका क्या बनेगा? डेट. ड एट डेट है ना. डेट. डेली. डी ए में क्या बन जाता है? डे बन जाता है. तो डेली. डेली. डेली इस डेट का मतलब दिनांक भी होता है और खजूर भी, ये एक फ्रूट भी होता है जिसको खजूर कहते हैं. ठीक है. डेली. डेली का मतलब कोई भी काम डेली करना. डेस्क. डेस्क का मतलब क्या होता है? जिस पे आप लोग बैठते हैं क्लासेस में. डेस्क. डोन, ये तो आप सबने सुना ही होगा. डी ओ डो. डोन. जैसे डी ओ जी डॉग बन गया था तो डोन. डी ओ डोन है ना. ड्यू. डी यू टी वाई. ड्यूटी. ड्यूटी. ड्यूटी मतलब आप सबको पता है, जो लोग काम पे जाते हैं वो अपनी ड्यूटी करते हैं, राइट. डी यू सी के डक. डी यू सी के डक. डक. डिस्को. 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 ड्रैग. ड्रैग का मतलब होता है खींचना, किसी भी चीज़ को खींचना. ड्रैग का मतलब होता है किसी भी चीज़ को खींचना. तो ड्रैग. ड्रैग. डल. कोई भी चीज़ जैसे फेड हो जाती है, ख़राब हो जाती है तो उसको बोलते हैं डल लग रही है ना. तो ये होता है डल. सो प्लीज़ रिपीट दिस वर्ड्स. डॉग. डेट. डेट. डेली. डेली. डेस्क. डेस्क. डॉन. डॉन. ड्यूटी. ड्यूटी. duck, duck. Disco, disco. Drag, drag. Dull, dull. So that's all for today, children. Thank you.